पत्थर को अपनी मजबूती और अपने भार पे बड़ा घमंड होता है। पत्थर को उसे लगता है कि उसकी मजबूती की वजह से आग उसे जला नहीं सकती और उसके भार की वजह से हवा उसे उड़ा नहीं सकती। लेकिन जब पत्थर का किसी नदी से सामना होता है ना, तो पत्थर डूब जाता है। पता है क्यों? क्योंकि जिस मजबूती और भार पे पत्थर को घमंड था, वही उसे ले डूब